अरे कल्लू भाई गाड़ी को जिधर से रखना बे। तूने क्या कर दिया, पूरे गाड़ी को ही बर्बाद कर दिया। वो सब मैं नहीं जानता, इसकी चल भरपाई कर। यार गाड़ी मैंने नहीं तोड़े तो मैं भरपाई नहीं करूंगा यार। चल ठीक है कल्लू, गाड़ी आराम से चलाना बे। अबे कल्लू हरामी, तुमको इतने जोर से ब्रेक मारने कौन बोला था बे। अब मैं नहीं सुनूंगा, इसके पैसे जल्दी दे बे। तू भाग कहाँ रहा है? बड़े मजे से नूडल्स खा रहा, भी बताता हूँ तुमको। अरे भाई पिछली बार भूलो यार, इसको खाओ बड़े मजे से, लेकिन उसको खाने से पहले जा तू अपने हाथ पैर धो के यार। अरे इसको पैक करके सारे नूडल्स में खा जाऊंगा, अभी लग जा बे। और बाबू का सारा चौमिन मैं खा जाता हूँ जल्दी जल्दी। अरे कल्लू हरामी रुक जा बे, मेरे इज्जत छोड़ दे भाई यार। गाइस आप लाइक कर देना।